हेलो एवरीवन, मैं नीलम एक बार फिर आपके सामने लेके आई हूँ एक न्यू केक डिज़ाइन। ये है फर्स्ट बर्थडे केक फॉर अ बेबी गर्ल। तो मेरे पास कई बार ये क्वेरीज आती हैं कि मैम हमें 2 टायर केक चाहिए लेकिन हमारी क्वांटिटी कम होनी चाहिए और हमारी रिक्वायरमेंट कम है और बजट भी। तो अगर आपको इस टाइप की कोई प्रॉब्लम है तो आप हमारे पास आइए, हम आपके लिए लेके आएंगे 2 टायर केक 1.5 kg के ऑप्शन में। नेक्स्ट टाइम जब आपको केक ऑर्डर करना हो तो बेझिझक आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।